चलो भाई। साला तुमको रोके हैं कि बीड़ी मत पियो, अगर चोरी करते समय खांसे तो साले जान ले लेंगे तुम्हारी। ट्रेंडिंग में चल रहा है। क्या साला तू फिर से बीड़ी पीने लगा, फेंक बीड़ी नीचे उतर। और अभी तो रुको। कौन है ये लोग? कौन सी का ट्रेंड? अरे खतरनाक लोग हैं।